तो हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज हम लोग कोई ब्लॉग लेके नहीं आए हैं। आज हम लोग एक प्रोडक्ट लेके आए हैं, उसकी अनबॉक्सिंग एंड उसका रिव्यू हम आप लोग को दिखाएंगे। वो प्रोडक्ट है ये देखिए, ये माइक है। ये एक्चुअली हम लोग को रिकॉर्डिंग के लिए अपनी वॉइस क्वालिटी को बढ़ाने के लिए बहुत अच्छा है। तो दोस्तों, हम लोग कितनी भी अच्छी वीडियो बना लें, जब तक हमारी वॉइस क्वालिटी अच्छी नहीं आएगी, उसमें एक वॉइस क्वालिटी इंपॉर्टेंट होता है, वीडियो क्वालिटी एक बार चल भी जाता है, पर वॉइस क्वालिटी एक बार चलेगा नहीं। इसलिए फर्स्ट हम लोग को वॉइस क्वालिटी फर्स्ट इंपॉर्टेंट इंप्रूव करना चाहिए, सेकंड वीडियो क्वालिटी इंप्रूव करना चाहिए। उसके लिए प्रोडक्ट बहुत ही अच्छा हमने खुद यूज़ किया है। आप देख सकते हैं, आगे आगे वीडियो में दिखाएंगे आपको। तो दोस्तों, ये है वो प्रोडक्ट हमने अमेजोन से मंगाया है, जो हमें पड़ा है 700-800 समथिंग पड़ा है। अभी तो फ़िलहाल बहुत कम अमेजोन पे इसका प्राइस हो गया है। पहले ये 1500-2000 का आता था। तो चलिए इसको ओपन करते हैं, अंदर देखते हैं प्रोडक्ट के साथ एक्सेसरीज में क्या क्या मिलता है। ये देखिए, बॉक्स इसका ऐसा होता है, बाई वन एमोन। ये एक्चुअली बोया का एमोन ये मॉडल नाम है इसका। बहुत पुराना ब्रांड है और बहुत ही अच्छा है, मतलब इसका रिस्पांस है, बहुत ही अच्छा ये रिस्पांस मिलता है इसका। कि पीछे कुछ उसके डिटेल्स दिए हुए हैं जो बॉक्स पे आप देख सकते हैं। QR कोड दिया है, उसके डिटेल्स जानने के लिए आप इसको मोबाइल से स्कैन कर सकते हैं। उसको पूरे डिटेल्स, उसकी वारंटी गारंटी सब उसमें मालूम चल जाता है। आइए खोलते हैं, बॉक्स के अंदर देखते हैं क्या क्या मिलता है हमें। ये यूज़र मैनुअल है। इसको अगर समझ में ना आए तो इसको रीड करके देख सकते हैं क्या क्या कैसे कनेक्ट करना है, कैसे इसका हम पूरा डिटेल्स देख सकते हैं। और ये रहा हमारा वारंटी कार्ड। और ये बोया की एक स्टिकर दिया हुआ है 2। आइए दोस्तों, मेन यूनिट की तरफ चलते हैं। ये इसके एसेसरीज हैं, जो कुछ 2-3 एसेसरीज मिलते हैं इसमें। देखिए क्या क्या मिलते हैं, ये देखते हैं। ये फर्स्ट इसके लिए एक बैटरी है जो इसके अंदर लगाई जाती है। ये माइक के ऊपर का एक कवर है, जो मेन माइक है उसके ऊपर ही कवर लगाना है, स्पॉन्ज बोलते हैं इसको। ये हमारा एक जैक है, जो मेन यूनिट से कनेक्ट करके हम इसको एम्पलीफायर या फिर अनदर यूनिट में कनेक्ट कर सकते हैं। और ये मेन क्लिप है हमारा, जिससे हम अपने इसमें शर्ट टी शर्ट इसमें क्लिप कर सकते हैं। तो आइए देखते हैं मेन प्रोडक्ट कैसा है, कि अच्छा है या ख़राब है। इसको निकाल के देखते हैं। वैसे इसके बैग की क्वालिटी बहुत अच्छी, लेदर की बैग है, क्वालिटी एक नंबर दिया है। ये रहा हमारा मेन यूनिट, यानी कि माइक बोया का M1। इसका वायर काफ़ी लंबा दिया है, लगभग 15 to 20 फीट है इसका वायर है। इससे हम काफ़ी ब्लॉगिंग चैनल या फिर कॉमेडी चैनल काफ़ी मल्टीपर्पज़ यूज़ कर सकते हैं। इस माइक का काफ़ी अच्छा माइक है, हमने यूज़ किया, देखा अभी। इसमें देखिए दो मोड होते हैं। एक कैमरा मोड DSLR मोड होता है, सेकंड मोबाइल मोड होता है, जिससे मोबाइल कैमरा से हम शूट करते हैं। दूसरा मोड होता है DSLR मोड। चलिए आइए यूनिट को पूरा सेट करते हैं और देखते हैं कैसा लगता है या फिर कैसा रिस्पांस रहता है इसका। इसका वायर काफ़ी बड़ा दिया है दोस्तों। ये देखिए, इसके अंदर ऐसे खुल जाता है। खोल के जो फर्स्ट आपको बैटरी दिखाया था, वो बैटरी इसमें ही लगता है अंदर ही। इसमें मार्क रहता है, प्लस माइनस किस साइड कौन सा लगाना है, ऊपर मार्क दिया हुआ है। तो फाइनली बैटरी लग गई दोस्तों। तो दोस्तों, अभी तक जितना भी आप वीडियोस देखें, सारी ऑडियो रिकॉर्डिंग माइक से की गई हैं। अभी जो मैं रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ, ये मोबाइल कैमरे से कर रहा हूँ। आपको अंतर डिफरेंट मालूम चल जाएगा कि वो क्वालिटी ज़्यादा अच्छी थी या ये क्वालिटी ज़्यादा अच्छा है। फिर भी आप लोग देख के डिसाइड करिएगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो। अगर आपको ये मेरी अनबॉक्सिंग की वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, ताकि नेक्स्ट ऐसी वीडियोज़ आपको मिलती रहे। जय हिंद, जय भारत।